الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا وقائدنا الأعظم والنبي الأكرم والرسول الأفخم محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده ولا رسول بعده ولا معصوم بعده ولا إمام بعده ولا أمة بعد أمته وسيد الخلائق والبشر أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وصلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأبنائه وبناته وذرياته وأتباعه أجمعين وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما وقال تعالى إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون وقال النبي صلى الله عليه وسلم أنا آخر الأنبياء وأنتم آخر الأمم وقال النبي صلى الله عليه وسلم أنا خاتم النبيين لا نبي بعدي وقال النبي صلى الله عليه وسلم أنا العاقب والعاقب الذي ليس بعده نبي أو كما قال عليه الصلاة والسلام صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين
والحمد لله رب العالمين. تمام احباب نماز والا درود پاک با آواز بلند عبادت اور ثواب کی نیت سے تلاوت فرمائیں. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا ربي صل وسلم على حبيبك خير الخلق كلهم. میرے انتہائی واجب الاحترام علماء کرام، میزبانان محفل، بزرگو، دوستو، عزیزو، اللہ رب العزت نے دین کی نسبت سے مجھے اور آپ کو جو مل بیٹھنے کا یہ موقع دیا ہے، دعا کریں کہ الہ العالمین ہمیں اس موقع کو کارآمد اور با مقصد بنانے کی توفیق عطا فرمائے. گفتگو یقیناً دین کے ہی کسی عنوان پر ہوگی، اور دین کا کوئی بھی عنوان نیا نہیں ہے. قرآن مجید فرقان حمید اللہ تبارک و تعالی نے آج سے کم و بیش 1450 سال قبل مکمل فرما دیا. اللہ تعالیٰ نے اعلان فرما دیا، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. اللہ نے کہا دین قرآن میں نے تمہارے لیے جو نازل فرمانا تھا میں نے مکمل کر دیا، اور صرف مکمل نہیں کیا، اس کی تعلیم تربیت کا اہتمام بھی نبی کریم کے ذریعے کروا کے آخری آیت تک اس کے تمام جزئیات، نکات اور تمام رموز اللہ تبارک و تعالی نے وہ نبی کریم کے ذریعے سے صحابہ تک اور صحابہ کے ذریعے ہمارے لیے محفوظ فرما دی. تو کچھ بھی نیا نہیں ہے، کوئی نئی بات تو آئی آسمان سے نازل ہوئی نہیں کہ آپ کے سامنے رکھی جائے، باتیں پرانی ہیں. مسائل نئے ہوتے ہیں، ان مسائل کا حل انہی پرانی باتوں میں تلاش کرنا پڑتا ہے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں اس نشست کو با مقصد بےمانہ بنانے کی توفیق عطا فرمائے کہ ہم جو کام کی باتیں ہوں وہ کریں بھی، سنیں بھی، سمجھیں بھی، اور اس پر عمل بھی کریں. اگر ہم عمل کرتے ہیں، کرنے والا بات صرف آواز کے لیے، لب و لہجے اور انداز کے لیے نہیں کر رہا ہو، بلکہ کسی مقصد کے لیے، کسی خاص وجہ سے، کسی خاص موضوع پر بات کر رہا ہو، اور سننے والے سمجھ کر اس پر عمل کرنے کا ارادہ ہی نہ کر رہے ہوں، بلکہ اس بات کو سن کر ان کی عملی زندگیوں میں تبدیلی بھی آئے، تب یہ محفل با مقصد ہوگی. وگرنہ ہمارے ہاں تو دینی محافل کا رواج یہ بن گیا ہے کہ پرانے وقتوں میں رات رات بھر کے جلسے ہوتے تھے اور سامعین بھی ہوتے تھے، سامعین بھی دیر تک بیٹھتے تھے سنتے تھے، اور مقررین خطبہ بھی لمبی لمبی گفتگو کیا کرتے تھے. تو ایسے ہی ایک صاحب تھے، کسی علاقے میں جلسہ ہوا، وہ رات بھر کا جلسہ سن کے صبح گھر جا رہا تھا تو آگے سے ایک اور آدمی آیا، اس نے پوچھا کہاں سے آ رہا ہے؟ کہ جلسے سے آ رہا ہوں. کہ کس کا بیان تھا؟ اس نے نام بتایا کہ فلاں مولوی صاحب کا بیان تھا. میں نے کیسی تقریر کی؟ کہ بڑی زبردست تقریر کی. کب تک؟ بولے صبح تک بولتے رہے، بڑی زبردست آواز تھی، کیا تلاوت کی، کیا گرجدار آواز تھی، کیا نعرے لگے، یوں ہوا یا انہوں نے کہا کیا؟ کہ یہ نہیں پتا کیا کہا، یہ نہ پوچھو مجھ سے. تو ایسی اگر تقریر سننے کا مزاج ہمارا ہے تو یہ تو بے مقصد ہی ہوگا، ایسی تقریر سننے کا کوئی فائدہ نہیں، جو صرف آپ کو
आवाज़ अच्छी लगे तो आप सुने, हैं जी, मर्ज़ी का मौजू हो, मर्ज़ी की बातें हों तो आप सुने, वरना आपको नींद आने लग जाए। तो सोने के लिए तो भाई बिस्तर है, मस्जिद तो है नहीं सोने के लिए, ठीक है ना। तो मैं ज़्यादा वक्त आपका लूँगा भी नहीं, जो मौजू मेरे जहन में है, जो मैं समझता हूँ इस वक्त की ज़रूरत है, उस पर मुख्तसर अंदाज में मैं अपनी गुजारिशात आपके सामने रख के अल्लाह ताला के फरमान की रोशनी में, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत और आपकी हदीस मुबारका की रोशनी में, तो उसके बाद फिर इंशाल्लाह आपको इजाज़त होगी। अगर किसी भाई के जहन में कोई सवाल भी आ जाए तो वो बिला झिझक बाद में पूछ सकता है, दौरान गुफ्तगू नहीं। अज़ीज़ाने गरामी, अल्लाह तबारक व ताला ने नबी करीम अलैहिस्सलाम को तमाम बनी नौ इंसान के लिए रहनुमा, मुक्तदा, हादी और पेशवा बनाकर भेजा, और आपके आ जाने के बाद रब्बे ज़ुल जलाल ने आसमान पर इंसानियत की हिदायत के लिए जितनी भी तमाम की तमाम तालीमात जमा की हुई थी वो सब की सब कुरान की सूरत में थी, और कुरान अल्लाह ने नबी करीम को अता फरमा दिया। कुरान नाजिल हुआ और कुरान की हिफाजत का अल्लाह ने फरमाया मैंने खुद इंतज़ाम किया, लौहे महफूज में भी महफूज था, वहाँ से जिब्रील अमीन और फरिश्तों के जुलू में अल्लाह तबारक व तआला ने आसमान दुनिया तक पहुँचवाया। आसमान दुनिया से नबी करीम के सीना मुबारक तक 23 बरस के अरसे में कुरान पहुँचा, और इस तमाम सफ़र में अल्लाह ने कुरान को महफूज रखा। कुरान की हिफाजत का सबब अल्लाह ने खुद पैदा फरमाया, कुरान का मुहाफिज अल्लाह खुद बना। अब ऐसे ही अल्लाह तबारक व ताला ने असबाब जैसे कुरान की हिफाजत के बनाए, रूए ज़मीन पर पहला सबब वो ज़ात गरामी है जिसका नाम है नामी इसमें गरामी मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये वो पहली हस्ती है जिसने रूए ज़मीन पर कुरान मजीद को वसूल किया और इसकी हिफाजत, ये आपके सीने में महफूज हुआ, और ऐसा महफूज हुआ अल्लाह ने बताया कि मेरे हबीब मेरे मोहम्मद ला तुहर्रिक बिही लिसानक लितअजल बिही, आप अपनी ज़बान को जल्दी जल्दी इस घर से मत चलाइएगा कहीं आप वही के लफ्ज़ भूल ना जाएं, आ इसको याद रखवाना आपके सीने में, इसकी हिफाजत की जिम्मेदारी भी हम पर है। तुक़रिऊका फ़ला तंसा इल्ला माशा अल्लाह, कि जो कुछ आप पढ़ते हैं ये आप भूलेंगे नहीं, इल्ला माशा, मतलब जो अल्लाह भुलवाना चाहे उसे कौन याद रखवा सकता है। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद को महफूज करवाया, असबाब पैदा किए, फिर सहाबा तक कुरान मजीद पहुँचा, उन्होंने कुरान मजीद की हिफाजत की। पिछली हिदायतें किताबें जो थीं, तौरात हो, ज़बूर हो, इंजील हो, वो तमाम अपने अपने वक्त के लिए आसमानी किताबें थीं और तमाम ही अपने अपने वक्त के लिए हिदायत ही थीं। तौरात भी इंसानों के लिए हिदायत थी, ज़बूर भी इंसानों के लिए हिदायत थी, इंजील भी इंसानों के लिए हिदायत थी, लेकिन कुरान मजीद के आ जाने के बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने पिछली तमाम किताबों को मनसूख कर दिया, और ऐसा मनसूख फरमाया जनाब उम्र फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को तौरात के कुछ औराक मिले, आपने वो लिए, उनकी इबारत पढ़ी तो अच्छी महसूस हुई, भली लगी, तो चाहा कि क्यों ना इसकी जो तालीमात और हिदायत हैं इन पर अपने कुछ दूसरे मुसलमान भाइयों को भी सुनाया जाए, उनकी भी तरबियत की जाए। आप वो औराक लेकर जनाब नबी करीम की बारगाह में हाजिर हुए और आकर अर्ज़ किया, रसूलल्लाह ये मुझे तौरात के कुछ औराक मिले हैं, मैं चाहता हूं कि इसको हम अपनी तालीमात में शामिल करें और अपने कुछ दोस्तों को, अहबाब को, अपने साथियों को इसकी तालीम दें, तरबियत करें इसके मुताबिक। ये कहकर जनाब उमर फारूक ने इस गर्ज से पढ़ना शुरू कर दिया कि नबी करीम तक पहुँचे कि जो औराक मुझे मिले हैं इसमें क्या लिखा हुआ है और मुझे ये बातें क्यों पसंद आई हैं। लेकिन जब आपने पढ़ना शुरू किया तो नबी करीम अलैहिस्सलाम के चेहरा मुबारक के रंग और तासुरात तब्दील होना शुरू हो गए। वो चेहरा जो हमेशा मुस्कुराहट और तबस्सुम से आवेज़ा होता था, नुमाया होता था, उस चेहरे पर गुस्से के आसार जब नमूदार होना शुरू हुए तो जनाब अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु
उन्होंने आपका चेहरा देखा तो हज़रत उमर को कह उठे कि उमर तुम देखते नहीं कि आका का चेहरा कैसे बदल रहा है, और डांट के अल्फाज फरमाए जो मुझे दोहराने की हिम्मत नहीं पड़ती। वो अबू बकर ही उमर को कह सकते थे और किसी की मजाल नहीं। हज़रत उमर फरमाते हैं कि मैंने जो चेहरा उठाकर देखा तो नबी करीम के चेहरे पर जो गुस्से के तासुरात थे उससे मुझे ऐसे महसूस हुआ कि अभी कोई ऐसी बात फरमाएंगे जिससे मेरी आखिरत बर्बाद हो जाएगी, तो मैं डर गया कि आका कुछ ऐसा ना फरमा दें। तो नबी करीम ने एक जुमला इरशाद फरमाया कि उमर आज अगर मूसा अलैहिस्सलाम भी जिंदा होते जिन पर के तौरात नाजिल हुई थी तो वो भी तौरात को छोड़कर मुझ पर नाजिल होने वाली किताब कुरान की इताअत और इत्तेबा करते। वो मुहम्मद की इताअत और इत्तेबा करते, मुहम्मद पर नाजिल होने वाली हिदायत और तालीमात की इताअत और इत्तेबा करते, अपने दौर में नाजिल होने वाली किताब तौरात इसकी तालीमात को छोड़ देते। तो जो अल्लाह उसने कुरान मजीद को नाजिल करने के बाद अपनी ही नाजिल करदा पिछली तमाम किताबों को मनसूख कर दिया, वो अल्लाह अब किसी और की बात को भरा कैसे कुरान के मुकाबले में बर्दाश्त कर सकता है? क्या कोई आदमी ये तसव्वुर कर सकता है किसी फलसफी, किसी दानिश्वर, किसी मंतिकी की बात अल्लाह तबारक व तआला कुरान के मुकाबले में बर्दाश्त कर लेंगे? जबकि अल्लाह ये फरमा चुके हों इन्नद्दीन इंदल्लाहिल इस्लाम, सिर्फ इतना नहीं फरमाया, ये भी फरमाया وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ, कहता है जो इस्लाम के अलावा कुछ और तालीमात अपनी मर्जी की हों या किसी और की मर्जी की हों, चाहे अल्लाह की ही नाजिल करदा कुरान के अलावा किसी और किताब की हिदायत हों, अगर वो कुरान के मुकाबले में लेकर आता है, दीन इस्लाम के मुकाबले में लेकर आता है, अल्लाह कहता है नहीं युकबल अमिन, मैं हरगिज कबूल नहीं करूंगा। अल्लाह हरगिज मानने को तैयार नहीं। अब अल्लाह फरमाता है कि कयामत तक के इंसानों की हिदायत सिर्फ और सिर्फ कुरान के साथ वाबस्ता है। अब ना तौरात, ना जबूर, ना इंजील, ना सहीफा इब्राहिमी, ना 300 से जायद आसमान से नाजिल होने वाले वो सहीफे जो अल्लाह ने अपने रसूलों पर भेजे, कुछ भी अगर आज उसी हालत में भी बाकी हो जो कि नहीं है, तब भी उन पर अमल नहीं हो सकता। ये पाबंदी किसने लगाई है? अल्लाह रब्बुल इज्जत। मैं जहां पर लाना चाह रहा हूं बात को कुछ समझ आ रही है? अल्लाह ने यह पाबंदी भी लगा दी, और पिछली तमाम किताबें जितनी भी गुजरी हैं, जितने सहीफे गुजरे हैं, किसी के मुतालिक अल्लाह ने यह नहीं फरमाया कि इनकी हिफाजत मैं करूंगा। और जितनी किताबें गुजरी हैं सब किताबों में जितने अंबिया, जितने रसूल आए जिन पर वो किताबें नाजिल हुई, उन रसूलों के मुखातब उनकी कौम के लोग, इलाके के लोग और महदूद जमाने के लोग हुआ करते थे। मूसा अलैहिस्सलाम अपनी कौम को मुखातिब करते हैं, ईसा अलैहिस्सलाम अपनी कौम को मुखातिब करते हैं, पीछे चलते जाएं दाऊद अलैहिस्सलाम, यूसुफ अलैहिस्सलाम, जनाब आदम अलैहिस्सलाम से लेकर आदम थाने नूह अलैहिस्सलाम तक, उन लोगों ने भी अगर ज़माने की कैद से आज़ाद होकर भी, ना इलाके की कैद और कौम की कैद से आज़ाद होकर भी अगर खिताब फरमाया है तो अल्लाह ने उनके ज़माने को महदूद कर दिया। नूह अलैहिस्सलाम की नबूवत उनके बाद आने वाले नबी ने उस सिलसिले को ख़त्म कर दिया, नई उम्मत शुरू हो गई, नया सिलसिला तालीम शुरू हो गया, और ये चलता रहा। मूसा अलैहिस्सलाम के बाद ईसा अलैहिस्सलाम आ गए, हैं जी, ईसा अलैहिस्सलाम के बाद तबारक व तआला ने फरमाया कि अब मैंने आखिरी उसको भेजना है कि जो आएगा तो सिर्फ आने के लिए आएगा। आदम से लेकर ईसा तक
जितने आए सब जाने के लिए आए, और आखिरी पैगंबर मेरे और आपके आका सैयदना व मौलाना मुहम्मद करीम अलैहि तहियत व तस्लीम, अल्लाह ने उनको ऐसा भेजा कि वो सिर्फ आने के लिए आए, उनका इलाका भी गैर महदूद और उनका ज़माना भी गैर महदूद। और ये क्यों हुआ? अल्लाह ने जब भी नबी को भेजा, रसूल को भेजा, इसलिए कि वो इंसानों की हिदायत के लिए अल्लाह और मखलूक के दरमियान ज़रिया बना करते थे। अंबिया और रसूल का ये सिलसिला चलता रहा जब तक कि अल्लाह ने हिदायत को नाजिल करने की ज़रूरत बाकी रखी। जब कुरान नाजिल फरमा दिया और आसमान की तमाम हिदायतें जो इंसान के लिए ज़रूरी थीं वो भी नाजिल फरमा दी, और 23 बरस लगवा कर उन हिदायतों पर अमल करने, सीखने, समझाने और उनके मुताबिक ज़िंदगी गुजारने और ज़िंदगी के तमाम गोशों की रहनुमाई अल्लाह ने करवा दी, तो उसके बाद अब कोई गरज और कोई ज़रूरत बाकी नहीं बचती कि अल्लाह तबारक व ताला मज़ीद किसी को भेजे। क्योंकि अब क़यामत तक का आखिरी इंसान अगर हिदायत चाहता है, क़ुरान खोले, वो अपने दौर के मसाइल का हल भी क़ुरान से तलाश कर सकता। तौरात की हिफाजत अल्लाह ने खुद नहीं की, उन लोगों के सुपुर्द की। इंजील की हिफाजत अपने सुपुर्द नहीं की, उन लोगों के सुपुर्द की। कुरान की बारी आई तो अल्लाह ने ऐलान फरमा दिया, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफिज़ून। अल्लाह ने कहा हमने, और यहाँ पर अल्लाह तबारक व तआला ने जमा कहा अपने आप के मुतालिक, इस तरह बादशाह होता है। हम हमारे यहाँ वैसे बोलचाल में हमारे यहाँ ये जो अहले ज़बान होते हैं इनमें बाज़ लोगों बाज़ इलाकों के लोगों के यहाँ वो होता है, वो अपने आप को हम कह के हम कह रहे हैं, हम आ रहे हैं, होता अकेला है। लेकिन ये अपनी ज़ात के मुतालिक ये बनता नहीं है, अदब के दायरे में कहीं आ जाता है किसी के यहाँ तो हो, लेकिन मैं वाहिद मैं कहा जाता है। अल्लाह ने भी कुरान मजीद में कई मकाम पर अपने आप को अकेला ही कहा है, अपने मुतालिक वाहिद का सीधा भी इस्तेमाल किया, लेकिन यहाँ जमा का है। और एक बार नहीं, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफिज़ून, 5 मरतबा लगातार मैं अपनी पूरी ताकत के साथ, अपनी पूरी शान व शौकत के साथ, अपनी तमाम तर इख्तियारात के साथ और अपनी जो मलकूती मेरी जबरूती कुव्वतें हैं उनके साथ मैं इस कुरान की हिफाजत की जिम्मेदारी लेता हूँ। कौन है खुदा के मुहाफिज बन जाने के बाद अब कुरान में तहरीफ या इसमें कोई चोरी कर सके? वो कहता है मैं इसकी हिफाजत के असबाब खुद पैदा करता हूँ। कारी मोहम्मद तैयब साहब रहमतुल्लाह अलैह बहुत बड़े बुज़ुर्ग थे, हज़रत मौलाना कासिम नानौतवी रहमतुल्लाह अलैह के ख़ानदान से, उनके पोते या पड़पोते थे, दारुल उलूम देवबंद के मोहतमिम भी रहे। उनकी गुफ्तगू में बड़े अजीब नकात हुआ करते थे। उनकी एक तकरीर का एक मुझे नुक्ता यहाँ पर अक्सर मैं बयान करता हूँ, अल्लाह तौफीक देता है। बात उनकी है, फरमाते हैं कि अल्लाह तबारक व ताला ने हिफाजत के जो असबाब बनाए हैं, तो ये जो एक आदमी समझदार और बाशऊर है उसको भी अल्लाह तौफीक अता फरमा दे। लेकिन ये बात देखें ना कि उसको अकल भी है, शऊर भी है, वो कुरान के मकाम को जानता है, कुरान की शान को समझता है, और समझ बूझ कर अगर वो कुरान को याद करता है, इसको सीने में महफूज करता है, तो इसने तो समझ कर और कुरान के मकाम को जान कर ये सब कुछ किया। इसमें उसकी अकली काविश, उसकी अकली कोशिश मौजूद है। लेकिन ये जो 6, 7, 8 साल का मासूम बच्चा है, इसको अभी कुरान के मुतालिक नहीं मालूम कि कुरान किस शान वाली किताब है। जब अल्लाह इसके सीने को कुरान की हिफाजत के लिए मुंतखब करता है, तब पता चलता है कि वह हिफाजत के असबाब ऐसे भी पैदा फरमा। मासूम बच्चा, वो क्या जाने कुरान की शान क्या है। अल्लाह ने उसके सीने को कुरान के लिए खोल दिया। एक बूढ़ा आदमी उसके सामने, 8 साल का बच्चा उसके सामने कुरान मजीद पढ़ रहा है, कहीं से एक हर्फ ऊपर नीचे कर जाए बच्चा पकड़ लेता। दादा ऐसे नहीं, अब्बा ऐसे नहीं, चचा ऐसे नहीं, गलत पढ़ रहे हो, लुकमा दे देता। कायनात के किसी इलाके में चले जाओ, दुनिया के रूए जमीन पर बसने वाले इंसान किसी इलाके में मौजूद हैं,
कोई आदमी किसी इल्म और किसी फन के मुतालिक नहीं कह सकता कि ये साइंस का फलां शोबा जो है दुनिया के हर कोने में पढ़ाया जाता है या पढ़ा जाता है, साइंस की फलां किताब जो है दुनिया के हर कोने गोशे में पढ़ी जाती है। जी, पढ़ाने वाला हर जगह मौजूद हो, किताब हर जगह मौजूद हो, इदारा हर जगह मौजूद हो, हर जगह पढ़ी जा रही हो, किसी एक किताब के मुतालिक कुरान के अलावा कोई दावा नहीं कर सकता। दुनिया के किसी कोने में चले जाओ, कुरान पढ़ने वाला मौजूद, पढ़ाने वाला मौजूद, किताब मौजूद। ये क्या है? इसमें मेरी और आपकी मेहनत नहीं है, मेरी और आपकी काविश नहीं है। मेरे मौला ने अपने हबीब पर कुरान नाजिल फरमाया जिसका ज़माना और इलाका दोनों गैर महदूद थे, तो इस गैर महदूदियत और आलमगीरियत को उसने फिर कायम भी खुद किया कि दुनिया के हर कोने में कुरान को पहुंचा दिया। ये नबूवत मुहम्मदी का खासा है। बात समझ आ रही है? कुरान हर जगह मौजूद है। और कुरान क्या है? कुरान दीन है। दीन, इस दीन किसको कहते हैं? निज़ाम ज़िंदगी, उसूल ज़िंदगी, ज़ाबता हयात, ज़िंदगी गुजारने के उसूल। इन उसूलों की बुनियाद पर ज़िंदगी गुजारी जाएगी, हलाल हराम, पाक नापाक, जायज़ नाजायज़, ज़िंदगी के हर मामले में उसका तायुन कर दिया। सजदा कहाँ करना है, कहाँ नहीं करना, झुकना किसके आगे है, मानना किसको है, किसकी माननी है, ज़िंदगी के मामलात में कैसा रहना है, ये सब कुरान के ज़रिए तय हो गया। अब आखिरी वक्त तक कुरान मजीद ने बाकी रहना है, इसलिए कि ज़माना भी इसका गैर महदूद, हद नहीं है भी। आज 1450 साल गुजर गए, अगर आज तक कुरान में कोई तब्दीली नहीं है, कुरान ऐसे का ऐसा मौजूद है, तो क़यामत तक भी इसको बाकी रखा जाएगा। और एक उसूल की बात याद रखो, जो चीज़ रूए ज़मीन पर इंसानियत के लिए अपना नफ़ा खो बैठे, अल्लाह ताला उसके वजूद को मिटा देता है। समझ आई बात की? साबिका शरीयतें भी अल्लाह ने इसीलिए मनसूख की कि जब उनका वक्त पूरा हुआ, अब वो इंसानों के लिए मजीद नफा मंद नहीं थी, अल्लाह ने उनको मनसूख कर दिया और कुरान को नाजिल फरमाया। पानी पहले रोज से इंसान की प्यास बुझाने, आग बुझाने, जरूरियात को पूरा करने का सामान है। असबाब जिंदगी, असबाब हयात, उनमें हवा और पानी, इन दोनों का अमल दखल सबसे ज्यादा है। जहां पानी खत्म हो जाए, वहां से चरिंद परिंद जानवर हत्ता के हशरातुल अर्ज भी, कीड़े मकोड़े भी हिजरत कर जाते हैं। ऐसा है कि नहीं? अगर पानी कहीं से खुश्क हो जाए, जानवर भी वो इलाका छोड़ देते हैं, इंसान भी वो इलाका छोड़ देते हैं, आहिस्ता आहिस्ता कीड़े भी वहां से हिजरत कर जाते हैं, इल्ला वो कि जिनको खुश्की के इलाके के लिए पैदा किया गया हो। वरना तो रेगिस्तान में भी बिच्छू होते हैं, खास किस्म के जानवर होते हैं, सांप भी होते हैं वहां पे, अल्लाह ने उनको बनाया ही वहां के लिए। लेकिन जाहिरी असबाब में, उमूमी हयात के असबाब में पानी है, खत्म हो जाए लोग हिजरत कर जाते हैं। आज तक पानी रूए जमीन पर मौजूद है इसलिए कि इंसान को इसकी जरूरत है, और इंसान जब तक है पानी इसकी ज़रूरत है, पानी रहेगा प्यास बुझती रहेगी। इसी तरह अल्लाह तबारक व ताला ने कुरान मजीद फुरकान हमीद की तालीमात को बाकी रखना है कि इंसान प्यासा है इल्म का, ये जाहिल है इल्म से, इसकी जहालत को दूर करने के लिए और इल्म की प्यास को बुझाने के लिए कुरान को अल्लाह ने रखा है। क़यामत तक का जाहिल इंसान कुरान उठाएगा, इल्म की प्यास बुझ जाएगी क़यामत तक के लिए। इंसान की ज़रूरत का इल्म जितना था अल्लाह ने कुरान में अता फरमा दिया, जितना इंसान की ज़रूरत का इल्म था। والذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين الله أكبر। अल्लाह कहता है इन कानू मिन कब्ल लफी ज़लाल मुबीन, ये पहले जहालत के अंधेरों में थे,
मैंने कुरान भेजकर इनकी जहालत को दूर किया, इनकी तारीकियों को नूर में तब्दील कर दिया। और किनके मुतालिक कहा है? मैं और आप तो इसमें शामिल हैं ही, लेकिन ये असल वो हैं जिनको हम सहाबा कहते हैं। हाँ, अल्लाहु अकबर, इतनी बड़ी जमात ऐसे नहीं तैयार हुई, अल्लाह ने बड़ी मेहनत करवाई है उन पर, बड़ी मेहनत करवाई है। नबी करीम की ज़िंदगी के वो 23 बरस कभी मुताला करने की तौफीक अल्लाह दे, अल्लाह ताला तो वो 23 बरस को हमारे बहुत से उलमा ने सफहात, चंद सफहात के अंदर समेट दिया, कभी पढ़ने का मौका मिले। अब तो माशाल्लाह हर जबान में मिल जाती हैं चीज़ें लिखी हुई, हाँ जी, तर्जमे भी हुए हैं, अहले ज़बान ने भी चीज़ें लिखी हैं, पढ़ा करो। इस दौर में, ये मैं एक बात आपको अर्ज़ करके जा रहा हूँ, इसको जहन में रखें, इस दौर में जितनी ज़्यादा ज़रूरत हमें सीरत के मुताले की है, किसी और चीज़ की नहीं है। ये दौर अपने तमाम के तमाम मसाइल का हल सीरत के अंदर रखता है। और एक और बात अर्ज़ कर दूँ, इस कायनात में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने हबीब की सीरत उसकी आमद से भी पहले लिखकर महफूज कर दी थी। मुहम्मद की पहली सीरत लिखने वाला खुद खुदा है, और वो मुहम्मद की आमद से पहले लिखकर कुरान बनाकर अल्लाह ने महफूज कर दी थी। तो अगर सीरत का मुतालिया करना हो तो आगाज कुरान से करो। आगाज कहां से करना? कुरान से करो। लेकिन ये खुद से नहीं, ये उलमा की सोहबत में बैठ के। बस लोग होते हैं, उनको बड़ा शौक होता है कि वो कहें चंद दिनों में हम कुरान पढ़ना सीख जाएंगे, समझना सीखेंगे। वो खुद चंद दिनों में कैसे समझ जाओगे भाई? अरे हम अरबी सीखेंगे, कुरान अरबी में है, हमें कुरान समझ आ जाएगा। अच्छा, वो जिन लोगों पर, जिनके ज़माने में अल्लाह ने कुरान को नाजिल फरमाया, उनकी ज़बान कौन सी थी? वो अरब नहीं बोलते थे, अरबी नहीं बोलते थे। लबीद एक शायर है, सबा मुअल्लकात, वो जो हफ्त पारे जो हैं, वो 7 जिनको अरबी अदब का नादिर नमूना माना जाता था शेरी दुनिया में, उनमें से एक मशहूर व मारूफ नादिर नमूने का खालिक लबीद शायर है, अरब का बहुत बड़ा, इस्लाम कबूल किया, कुरान पढ़ा, शेर कहना छोड़ दिया। लोगों ने पूछा कि लबीद अब शेर नहीं कहते? कहा जब से कुरान पढ़ा है शेर कहना छोड़ दिया, उसके बाद दिल ही नहीं करता कि शेर कहूं कुरान पढ़ने के बाद। अहले ज़बान ने, माहिर लिसानियात ने कुरान मजीद को क्लासिकल अरबी लैंग्वेज, यानी कि रिवायती अरबी ज़बान का बेहतरीन और मुकम्मल नमूना करार दिया है। इसको अगर कोई ज़बान के मेयार को भी परखना चाहे तो अरबी ज़बान का जो बुलंद तरीन मेयार है वो कुरान के अंदर पाया जाता है। अर्ज करो कि जिन लोगों के दौर में कुरान आया वो अरबी जानते हैं, और ऐसे अरबी दान हैं कि वो अल्लाह तबारक व ताला ने उनको जो महारतें अता की हैं वो तमाम आलम उसका गर्विदा है और मोतरफ है, जानता है। वो कहते हैं हम अरब हैं, बाकी सारा जहान अजम, ये गुंगे हैं, बोलने वाले सिर्फ हम हैं। उनको अपनी ज़बान पर इतना घमंड है, उन पर अल्लाह ने कुरान नाजिल फरमाया, उनको तो कुरान समझने में 23 साल लग गए, आपकी तो ना मादरी ज़बान अरबी है, आप कहते हैं मैं अरबी सीख कर चंद दिनों में कुरान समझ जाऊँगा, कुरान है कौन, नस्वार की चुटकी है? ऐसे नहीं कुरान आएगा, समझ आई ना? और उलमा की सोहबत में बैठकर इनसे सीखो। ये जो चुटकी वाला कुरान है ना, वो जो मीडिया पर बैठकर ये वो चंद दिनों के लिए सीखते हैं, वो फिर नए नए फितने बनते हैं। हाँ, ऐसा भी होता है, लोग हैरान होते हैं भी कुरान पढ़ के कौन गुमराह होता है। अल्लाह कहता है ना, युज़िल्लु बिही कसीरन व यहदी बिही कसीरा, कि कुरान पढ़ते हैं और गुमराह हो जाते हैं, कुरान पढ़ते हैं और हिदायत पा जाते हैं। गुमराह वो होता है जो मुहम्मद के तरीके को छोड़कर कुरान पढ़ता और सीखता है, हिदायत वो पाता है जो उसी रिवायत पर चलकर कुरान सीखता है।
मोहम्मद करीम ने ठहर ठहर कर कुरान सिखाया है। 23 बरस लगे हैं। हज़रत मुआज़ बिन जबल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि 8 बरस में सिर्फ सूरतुल बकरा सीखी नबी से, 8 बरस में। तो कुरान पढ़ो, कुरान नबी की सीरत है। सैयद आयशा फरमाती हैं कान खुलुकुहुल कुरान या कान अल कुरान खुलुकहु, दोनों तरह की अल्फाज से रिवायत आती है। खुलुक से मुराद सीरत, तौर अतवार आदात, तरीके जिंदगी, रास्ता, नमूना। सहाबा ने सवाल किया उम्मुल मोमिनीन नबी करीम के अखलाक के मुतालिक, फरमाइए। फरमाया कुरान पढ़ो, कुरान सारे का सारा नबी की सीरत है, नबी के अखलाक। मैंने अर्ज किया कि ये वो सीरत है जो खल्लाक आलम ने खुद लिखी, खुद लिखी। अभी मोहम्मद को भेजा नहीं, लेकिन लिख के रख दिया कि मेरा जो आखिरी महबूब, मेरा हबीब और मेरा नबी आएगा, ये उसका किरदार है, उसका कदम कदम इसके मुताबिक होगा। अल्लाहु अकबर। ये तो ज़िमनन बात आ गई लेकिन ज़रूरी थी। कुरान पढ़ो। दादाजी रहमतुल्लाह अलैह की बात सुना दूँ, हमारे कहते थे बाबू लोगो इस कुरान की कस्में मत खाया करो, इसको पढ़ा करो। और साथ कहते थे कि देखो इसको सैयद अहमद शहीद और शाह इस्माइल शहीद की तरह ना सही, इकबाल की तरह ही पढ़ लो। इकबाल की दाढ़ी नहीं थी लेकिन उसने कुरान को डूब कर पढ़ा। फरमाया कि देखो जब इकबाल ने कुरान को डूब कर पढ़ा तो उसने दानिशे फरंग पर हल्ला बोल दिया। वो फिर खामोश नहीं रहा, उसने फरंगी तहजीब, उनके हमलों और वारों पर खुलकर बात की है, उनके खिलाफ वो बोला है, उसने लिखा है। वो कुरान में डूब कर उसने सब कुछ पाया, वगरना इकबाल तो अंग्रेजों में रहा, उन्हीं में पढ़ा, उन्हीं से सीख कर आया, उन्हीं की तहजीब का नुमाइंदा बनकर आया वो। लेकिन कुरान उसने अहले इल्म की सोहबत में रह के सीखा। सैयद सुलेमान नदवी, अनवर शाह काश्मीरी, अताउल्ला शाह बुखारी, हबीबुर रहमान लुधियानवी, इन लोगों ने इकबाल को सही रास्ते पर लगाया। ये ना होते तो इकबाल एक बहुत बड़ा फितना बन जाता। दादाजी फरमाया करते थे कि शुक्र करो कि मिर्जा गुलाम कादियानी जैसे बेवकूफ़ से आदमी ने नबूवत का दावा किया, कहीं अगर इकबाल या अबुल कलाम दावा कर देते तो संभालना मुश्किल हो जाता। बहुत ज़बरदस्त सलाहियतों के मालिक लोग थे। शुक्र अल्लाह तबारक बता ने हमारे बुज़ुर्गों की सोहबत से, उनकी मेहनत से इनको राह रास्त पर रखा, कुरान की सही फहम की तरफ ले आए। तो अज़ीज़ान गरामी बात को वापस लाएं, रब्बे ज़ुल जलाल ने कुरान मजीद की हिफाजत फरमाई, इसका ज़माना गैर महदूद, इलाका गैर महदूद। आज हमारे सामने हर चीज़ की मुशाहिदात मौजूद हैं, गवाहियाँ मौजूद हैं। किसी चीज़ के मुतालिक ये नहीं कहा जा सकता कि ये हम मफरूज़े के तौर पर बात कर रहे हैं। आप दुनिया किसी कोने में चले जाएं और कुछ ना हो, हमारे तबलीगी भाई तो पहुँच ही जाते हैं, है जी। तो जहाँ वो गए कुरान गया कि नहीं गया, है जी, दीन की बात गई कि नहीं गई, कलमे की मेहनत गई कि नहीं गई, अल्लाह ने पहुँचा दिया ना। नहीं भी ये पहुँच सकते, अल्लाह ताला वहीं से किसी को तौफीक अता फरमा दे। और ऐसा हुआ है, मुझे याद नहीं कितना वक्त हो गया, अब्बा जी रहमतुल्लाह के पास एक दोस्त मिलने के लिए आए, बता रहे थे कि हमारे, वो अमेरिका में रहे वो, कि हमारे पास कितने ही किलोमीटर दूर से एक आदमी एक बस्ती से आता था, वो अकेला अपनी पूरी बस्ती में, उसको अल्लाह ने तौफीक अता, उसने कलमा पढ़ा, कुरान सीखने के लिए आता था, फिर उसी की बदौलत उसकी बस्ती में अल्लाह तबारक व तआला ने दीन की मेहनत को आम करवा दी। तो अल्लाह ताला इसको आम करवा दे, दुनिया के कोने कोने तक फैलाएगा, और फैलाया है उसने। तो अर्ज करने का मकसद क्या है, इसकी हिफाजत अल्लाह कर रहा है। तौरात की नहीं की, इंजील की नहीं की, इसकी क्यों की, इसलिए कि अल्लाह अपनी मखलूक को हिदायत अता फरमाना चाहता है, छीनना नहीं चाहता। और जब तक अंबिया का सिलसिला आता रहा, एक नबी का दौर खत्म हुआ, एक किताब का वक्त खत्म हुआ, तो दूसरी किताब आ गई,
उसने कभी भी इंसानियत को बगैर इल्म के रहने नहीं दिया। जब भी इंसानों ने, लोगों ने तालीमात और हिदायत का चेहरा मसख किया, अल्लाह तबारक व तआला ने उनको दोबारा से उजागर करने के लिए नबी को भेज दिया। अब यह सिलसिला तो खत्म हो गया, इसलिए कि जितनी हिदायतें आसमान से आनी थी वो अल्लाह ने मुकम्मल कर दी, अब मजीद की जरूरत नहीं, अब मजीद की जरूरत नहीं। इसके दलाइल हैं। गुज़श्ता अंबिया, जैसे मैंने अर्ज किया, गुज़श्ता अंबिया ने अकवाम को खिताब किया, अपने इलाके के लोगों को मुखातिब किया, और जब मुहम्मद करीम अलैहिस्सलाम की बारी आई तो आपने ना अपनी कौम को मुखातिब किया, ना अपने कबीले को, ना अपने ज़माने के लोगों को, बल्कि आपने कहा या अय्युहन्नास, ओ इंसानों, शर्क व गर्ब, अरब व अजम, शुमाल व जुनूब, इस ज़माने के और आखिर ज़माने के तमाम इंसान इस अन्नास में आ जाते हैं। तो पता चला कि अब वो आ गए हैं कि जिनको अल्लाह तबारक व तआला ने आलमगीर रहनुमा बनाकर भेजा, आलमगीर रहनुमा बनाकर भेजा। आपके आ जाने के बाद पिछले तमाम मामलात को ख़त्म कर दिया, नए उसूल, नई किताब, नई शरीयत, और इस सिलसिले को अल्लाह ने क़यामत तक के बाकी रखा। और इस जिम्मेदारी को कि जब कभी कुछ लोग इस हिदायत का चेहरा मसख करने की कोशिश करेंगे तो नबी तो नहीं होंगे, फिर कौन होगा, तो फरमाया उलमा है। अल उलमा वरसतुल अंबिया मकूला है या हदीस जो भी है, लेकिन जिम्मेदारी उलमा की है। सैयदना अली मुर्तज़ा फरमाते हैं कि इल्म जो है ये अंबिया की मीरास है, माल जो है ये फराइना की मीरास है। नबी कभी भी माल मीरास में छोड़कर नहीं जाता, नबी की विरासत में माल नहीं होता। तो बाज़ लोग हैं वो आज के दौर में खाम खाम में ऐसे ही खाम खाम में दावेदार बन गए हैं, खाम खाम में बागे फिदक कर ओनर होते हैं। भाई कोई ज़रूरत नहीं, भाई तुम कौन हो, मसला तो हल हो गया उसी दौर में, उसी दौर में हल हो गया, इनका कोई मतलब ना पूछने वाला, ना कहने वाला, ना जानने वाला, ये खाम खाबी दावेदार बन के बैठे हुए। तो वो सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला ने जो फैसला फरमाया था वो तो नबी करीम के फरमान के मुताबिक था। सैयदा गईं, सैयदा फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, आप गई हैं, आपने जाके मुतालबा किया है, अबू बकर सिद्दीक ने कहा बीबी आपके बाबा का फैसला है, मैं तब्दील करने की हिम्मत नहीं कर सकता। इल्म अंबिया की मीरास है, माल अंबिया के विरसे में नहीं आया। तो अज़ीज़ाने गरामी, उलमा जो है ये अंबिया के वारिस हैं। तो सिलसिला अगर कहीं कोई लोग तब्दील करने की कोशिश करेगा तो तबारक बताला फिर किसी की जिम्मेदारी बनाकर उसको खड़ा कर देगा, है जी, कि चलते पीछे चलते चले जाइए, हैं जी, दौरे साहबा से आप चले आइए नीचे की तरफ, हैं जी, फुकाहा अइम्मा मुज्तहिदीन से चलते हुए कभी फितना पैदा हो तो अल्लाह तबारक व तआला अहमद बिन हम्बल को खड़ा कर देते हैं। वो कहने वाले कहें कि कुरान अल्लाह की मखलूक है, अहमद बिन हम्बल को बनवाओ तो बात बने। बुलवाया, बाप था बुलवाने वाला, सफ़र पूरा नहीं हुआ, उसको रूह परवाज़ कर गई, वापस हो गए। बेटा मसलक पर आके बैठा, वो भी उसी मसलक का, उसी मजहब का हामी, उसने फिर बुलवाया, मुकालमा हुआ, सारे मामलात हुए, सजा दी। हमारे अल्लाह तबारक व तआला के पैदा करदा इन लोगों ने, एक बात याद रखो, अल्लाह ने जिनसे काम लेना होता है ना, जिस दौर में जैसा काम लेना होता है वैसी ही सलाहियतों के लोग अल्लाह पैदा कर देता है। हाँ, अल्लाह खुद पैदा कर देता है वैसी सलाहियतों के लोग। कोड़े बर्दाश्त कर लिए, लेकिन ये नहीं कहा, उम्मत के लिए राह मुतय्यन कर दी, बता दिया, मिसाल कायम कर दी कि इस मसला पर
सज़ाएँ बर्दाश्त की जा सकती हैं, कैदें बर्दाश्त की जा सकती हैं, क़ुरान की हैसियत पर कंप्रोमाइज़ नहीं किया जा सकता। क़ुरान अल्लाह का कलाम है, अल्लाह की सिफ़त है, ये मखलूक नहीं है। अल्लाहु अकबर। चलते चले आइए आगे। जहाँ जहाँ फितने पैदा हुए, ये आपके 300 साल 400 साल पीछे की जो बड़े सगीर की तारीख है, मुजद्दिद अल-फ़िसानी रहमतुल्लाह अलैह, ये मुग़लों के दौर में फितने का दौर है। शेख अहमद सरहंदी मुजद्दिद अल-फ़िसानी रहमतुल्लाह अलैह, अल्लाह ने उनको पैदा फरमाया, सलाहियतें दी, शाह वक्त के दरबार में कलमे हक कहने का जज्बा, हौसला और हिम्मत अता फरमाई। कौन है आज के दौर में, हैं जी भाई, आज तो हैं जी हमारे इलाके का थानेदार अगर किसी को तलब कर लेना तो उसकी घिक्की बन जाती है, और वो वक्त के फिरौन के सामने खड़े होकर कलमा हक कहना कुछ छोटी बात, छोटी बात है ये। यहाँ संतरी पास से गुजर जाए ना तो वो आवाज़ एकदम से नीची हो जाती है, वर्दी का खौफ होता है। अल्लाहु अकबर कबीरा। फितने के दौर में लोग पैदा होते हैं, अल्लाह पैदा फरमाता है। वो इधर तवज्जो इधर रखे, तो बात में ख़त्म कर रहा हूँ। चलता है सिलसिला आगे। शाह वलीउल्लाह रहमतुल्लाह अलैह, अल्लाह ने पैदा फरमा दिया, फितनों का मुकाबला किया। फिर जब अल्लाह तबारक व ताला ने मुनकिरीन ख़त्म नबूवत का सिलसिले को जनाब सैयदना सिद्दीक़ अकबर के दौर से जो उनके मुकाबले का एक आगाज़ हुआ था, तो हर दौर में आने वाले फितने में ये भी कहीं ना कहीं सर उठाया करते थे, कभी कोई मुनकिर, कभी कोई मुनकिर, कभी कोई मुनकिर। तो हमारे करीब के ज़माने में एक मुनकिर पैदा हुआ, मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी। ये जब पैदा हुआ तबारक व ताला ने इसके मुकाबले के लिए अनवर शाह काश्मीरी, अताउल्ला शाह बुखारी, हाँ जी सनाउल्ला अमृतसरी, हबीबुर्रहमान लुधियानवी, उलमाए लुधियाना, उलमाए सहारनपुर, उलमाए देवबंद, उलमाए बरेली, इनको अल्लाह ने पैदा फरमा दिया। इन सब ने मुकाबला किया और सलाहियतें अल्लाह ने अता फरमाई। लामा मुर्शा काश्मीर रहमतुल्लाह अलैह, अल्लाहु अकबर, अल्लाह ताला ने ऐसी सलाहियतें अता फरमाई थी कि कोई भी आदमी उनकी सलाहियतों के बारे में पढ़ने के बाद सोच में पड़ जाता है कि ये कैसे अजीब माफोकुल फितरत इंसान थे। यानी एक आदमी अजायब घर में गया है, किताब है, नादिर किताब है, मादूम हो चुकी है, आम मार्केट में नहीं मिलती, वहाँ बैठकर उस किताब का मुतालिया किया है, वापस जाकर सारी किताब खुद लिख दी, खुद लिख दी सारी किताब, सलाहियत है। और ऐसा जज्बा अल्लाह ने पैदा कर दिया खत्म नबूवत के महाज पर कि अगर अपनों ने भी खत्म नबूवत के मामले में और कादियानियत की रद्द में किसी अपने ने भी अगर थोड़ी सी कोई नरमी दिखाई है तो उससे भी राह को जुदा कर दिया। और उनकी निगाह ने फिर मुंतखब किया अताउल्ला शाह बुखारी को, और फिर ये जमात अहरार और काफिला अहरार ये सब खत्म नबूवत के महाज पर खड़े हो गए। तो जिस दौर में फितना आया है अल्लाह ने लोगों को पैदा किया है, लोग खड़े हुए हैं। हाँ, लोग खड़े हुए हैं। आज भी अगर कोई फितना आएगा तो ये मत समझो कि कौन होगा, कहाँ से आएगा, तुम नहीं होगे तो अल्लाह किसी और को खड़ा कर देगा। दुआ किया करो, मैं ये कहता हूँ दोस्तों से, दुआ किया करो कि अल्लाह हमें ही खड़ा कर दे। हाँ, ये तौफीक हमसे ना छीने। तो ये सिलसिला तबारक दराज रखना है, वो आते रहेंगे, फितने आएंगे, उलमा खड़े होंगे, तो उलमा आएंगे, अंबिया नहीं आएंगे, इसलिए कि अंबिया ने वो जो काम करना था वो काम मुकम्मल हो चुका है। अब इस दौर में एक आखिरी बात करके बात खत्म करता हूं कि ये मसला तो हमारे सामने है कि खत्म नबूवत का मसला, इसके मुनकिरीन है, मौजूद है मुनकिरीन, कादियानी हैं, बाबी हैं, बिहाई हैं, मुनकिर आने वाले वक्त में कुछ और भी पैदा हो जाए और होंगे, क़यामत तक आता रहेगा सिलसिला, बातिल आता रहेगा, मुकाबला करने वाले हक वाले भी मौजूद रहेंगे। तो इस दौर में जो इस दौर के मसाइल हैं उनका हल कैसे किया जाए। हमारे अकाबिर ने अपने दौर के ज़राए के मुताबिक जलसा,
जुलूस, तहरीक, रिसाला, हफ्त रोज़ा, माहनामा, रोज़नामा, जिस जिस जरिए से अवामुन्नास तक बात पहुंचाई जा सकती थी सबको इख्तियार किया। ऐसा है ना, अब भी रिसाले मौजूद हैं, लेकिन जदीद दौर के ज़राए और वसाइल इनके सामने आज जिस अंदाज में और जिस हद तक जाकर हमें काम करने की ज़रूरत है उस सतह पर काम हम नहीं कर पा रहे। इसके असबाब में एक बहुत बड़ी चीज़ ये है कि इन ज़राए को जानने वाले और समझने वाले जो नौजवान साथी हैं उन तक हमारी रसाई हो नहीं पा रही। हमारे यहाँ एक तफरीक और तकसीम है दो निज़ाम हाय तालीम की वजह से। मदरसे का निज़ाम और है, स्कूल और कॉलेज का निज़ाम और है। दोनों तरफ बच्चे मुसलमानों के हैं, औलादें दोनों तरफ मुसलमानों की हैं, लेकिन लिबास मुख्तलिफ, लबो लहजा मुख्तलिफ, अंदाज मुख्तलिफ, मिजाज मुख्तलिफ, तहजीब व तमद्दुन मुख्तलिफ। ये एक सोची समझी साजिश के तहत हमारे दाना दुश्मन ने वो सदियों पहले एक बीज जो बोया था आज हम उसका फल काट रहे हैं। आज ज़राए वसाइल असबाब वो तमाम के तमाम उस शोबे के लोगों के पास हैं, हमारे पास नहीं हैं, तो बहुत महदूद मिकदार के अंदर है। इसी वजह से जहां तक हमारी बात को पहुंचना चाहिए हम नहीं पहुंचा पा रहे। तो इस दौर के अंदर सबसे अहम ज़रूरत यह है कि उन अपने नौजवान साथियों तक बात पहुंचाने का एहतमाम किया जाए। और इसके अंदर अहम तरीन चीज़ जो कि दावत के उसलूब के अंदर उदउ इला सबीली रब्बिक बिल हिकमा बुनियादी चीज़ है, हिकमत के साथ। यहाँ हिकमत तदब्बुर है, गौर है कि माहौल मिजाज के मुताबिक लबो लहजा, अल्फाज और वसाइल और ज़राए का इख्तियार, ये सब इसी के अंदर आ जाता है, इसी हिकमत में आ जाता है। तो जब अपने उन दोस्तों तक बात पहुंचानी है तो लबो लहजा उन जैसा इख्तियार करना पड़ेगा ताकि उनको बात समझाई जा सके। हमारे यूनिवर्सिटी और कॉलेजों के अंदर यहाँ मदारिस से वाबस्ता बहुत सारे लोग मौजूद हैं, उलमा भी मौजूद हैं, तलबा भी होंगे यकीनन, कुछ ना कुछ तो होंगे उम्मीद करता हूँ, है जी, बिल्कुल है ना जी। मेरा एक सवाल है, मुझे ये बताइए मदरसे के आलिम या मदरसे के मौलवी या मदरसे के तालिब इल्म ने कभी अपने मदरसे की चार दीवारी के अंदर किसी मुलहिद को, किसी जिंदीक को, किसी बेदीन को, किसी कादियानी को, राफजी को या किसी बाबी और बिहाई को अपनी बात करते हुए देखा है, अपनी दावत देते हुए सुना मदरसे के अंदर? नहीं सुना ना। आप इसके बरक्स पाकिस्तान की किसी यूनिवर्सिटी में चले जाएं, कराची से लेकर इस्लामाबाद तक, जितना बड़ा तालीमी इदारा होगा उसके अंदर उतनी ही ज्यादा ये साजिशें मौजूद होंगी, कोई एक इदारा भी खाली नहीं है। हर इदारे में मुल्हिद मौजूद है, जिंदीक मौजूद है, राफजी मौजूद है, कादियानी मौजूद है, बाबी और बिहाई मौजूद है। तो असल खतरा तो उन लोगों को है वहां जो हमारे मुसलमान बच्चे और भाई पढ़ रहे हैं, ईमान पर तो डाका उनके डल रहा है, और नुकसान उसका क्या होता है, वहां से जो पढ़कर फारिग होते हैं वो जाता है जुडिशरी में, वो जाता है ब्यूरोक्रेसी में, वो जाता है फौज में, वो बनता है सियासतदान। मौलवी थे मतलब वो हमारे सरायकी में कहते हैं खूद ही मिट्टी खूक हूं। ये मदरसे से निकलेगा, मदरसे में या मस्जिद में जाएगा, इसने ना सियासत करनी है, इसने ना मतलब जाना है जुडिशरी में, इसने ना जाना है ब्यूरोक्रेसी में, इसने ना जाना है फौज में। तो जिनको उन्होंने हदफ बनाया हुआ है उनके पास इख्तियार और ताकत होता है, इसलिए उन्होंने उनको हदफ बनाया है कि उनमें से अगर चंद भी उनके हत्थे चढ़ जाएं तो उनको रियासती मशीनरी के अंदर अपने मुआविन बढ़ाने में मदद मिल जाती है। और ऐसा नहीं कि पहले से मौजूद नहीं होते, मौजूद होते हैं,
लेकिन वो मुतबादले भी तो चाहिए होता ना, हर इंसान जो आया उसने जाना, इतना तो सब मानते हैं। कायनात का बदतरीन से बदतरीन काफिर, खुदा के जात और उसके वजूद का मुनकिर मुल्हिद जो है, जो कहता खुदा है ही नहीं, ये मजहब सब ढकोसले हैं, धोखा है, फ्रॉड है ऐसी, वो भी मौत को मानता है कि मरना, हाँ मरना है, मौत का इनकार नहीं कर सकता। खुदा को नहीं मानता, मौत को मानता है, तो इसीलिए वो मरने का उनको पता होता है, इसलिए मुतबादले पहले तैयार कर लेती हैं अपनों में से भी और तादाद में इजाफा करने के लिए। या आपके सिंध के अंदर हमारे जो मुसलमान वडेरे और जिम्मेदार हैं माजरत के साथ, जो अच्छे हैं वो अच्छे हैं, लेकिन जो बुरे हैं उनको माफ नहीं किया जा सकता, इस वजह से कि हमारे हैं लिहाजा हम उनकी बुराइयों को छुपा लें। वो अपने छोटे तबके के लोगों के साथ जुल्म करते हैं, उनको तालीम के मौके नहीं मुहैया होने देते, वो जिस दर्जे की जिंदगी गुजार रहे हैं वहां से उनको ऊपर नहीं उठने देते। नतीजे में क्या होता है, ईसाई और एनजीओस के नाम पर काम करने वाले लोग, ईसाई मिशनरी और एनजीओस, ये उनके पूरे के पूरे खानदान मजलूम जो बने होते हैं, पिसे हुए तबके के लोग, उनके पूरे के पूरे खानदानों की किफालत करते हैं। अब जिस खानदान की वो किफालत कर रहे हैं वो और कुछ ना सही, इन लोगों के मुतालिक नरम गोशा तो दिल में रखेगा कि नहीं रखेगा, यार इसने चलो मेरी भूख का ख्याल किया है, मुझे लिबास दिया, मुझे तालीम दी, मुझे आला रहन सहन दिया, मुझे यहाँ से निकाला, किस दलदल की जिंदगी में मैं जी रहा था। और कई इसी वजह से ईमान से भी हाथ धो बैठते, कई खानदान ईसाई हुए हैं, बेआईन ही यही तरीका वारदात है मिर्जाइयों का भी। तालीमी इदारों का मिजाज मुख्तलिफ है, लेकिन अवाम के अंदर काम करने का, माथे पर तो लिखा नहीं होता, पता नहीं चलता इनका। ये गुरबा मसाकीन जो गरीब तबका होता है, पिसे हुए लोग, पसमानदा इलाके के, उनके करीब छोटी छोटी आबादियां अपनी बना लेते हैं। ये आपके राजनपुर के इलाके में और इसके मुदाफात में बड़ी तादाद इनकी आ गई। कैसे आ गई यहाँ पर, कोई आसमान से तो नहीं गिरे, अच्छा ये जमीन से तो नहीं निकले वहां पर, ये इसी तरह आए। इन्होंने वो गुरबा से राबते, ताल्लुक, लेन देन, मामलात, ये तो चलो ये इलाका है वस्ती पंजाब, जंग के इलाके में, जंग के मुजाफात में एक बस्ती है, उस बस्ती के अंदर कुछ लोग, कुछ खानदान थे जो कमजोर थे बाकियों के निस्बत। आवाज सबको आ रही है ना, बस ठीक है। उन लोगों से राबता, ताल्लुक, अपना तारुफ नहीं करवाया पहले, वहां पर कुछ घर उन्होंने जगह खरीदी, घर बना लिए, कुछ कुंबे वहां पर आकर उनके आबाद हो गए, उन्होंने ताल्लुकात बनाए, पहले लेन देन हदाया देने शुरू किए। इस तरह मैं यहां पर नया आया हूं, मैं अपने हमसाए को कोई दावत देता हूं, अपने घर खाने पर बुला लेता हूं, या उसके घर कुछ हदिया और तोहफा मिठाई भेज देता हूं। इस तरह लेन देन, आना जाना दूसरे घरों में शुरू हुआ। उन्होंने आहिस्ता आहिस्ता उन गुरबा, उन गरीबुल हाल लोगों को अपने साथ, किसी को कारोबार में शरीक बना लिया, किसी को मुलाजिम बना लिया, और आहिस्ता आहिस्ता उसकी ज़रूरियात को पूरा करते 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 वो उस सतह पर उसे ले गए। ईमान तो पहले ही कमज़ोर होता है हमारे ऐसे तबके के लोगों का, इसलिए कि हालत वही है कि वो सारी रात तकरीर तो सुनेगा लेकिन पता नहीं होगा कि सुन के क्या आ रहा। तो वो पहले से मतलब अंदर तो कमजोरी तो मौजूद होती है अंदर, तो बहुत से ऐसे खानदान वहां पर, ये पुरानी बात नहीं है, ये हालिया अभी कुछ अर्सा पहले की बात है, साल डेढ़ साल पहले मैं वहां पर गया, उससे पहले भी एक मरतबा चक्कर लगा वहां पर लोगों ने। लेकिन हमारे यहाँ मिजाज है कि अब उनको हम कहते हैं कि जी वही लिटरेचर पहले से जो चलता चला आ रहा है वही वहां पर दिया जाए, लेकिन इसके अंदर ये फर्क रखने की जरूरत है, एक आदमी जो अभी उनके मामलात को नहीं जानता उसको उनके हवाले से मुतारिफ करना ये अपनी जगह ज़रूरी है, लेकिन जो उनके दाम में आ चुका है, जो फंस चुका है, जो उनके बारे में नरम गोशा दिल में ले आया है, इसके दिल से नरम गोशा कैसे ख़त्म करोगे, इसके लिए अलग मेहनत की ज़रूरत है। ये उस अंदाज में काम से नहीं होगा।
बात समझ आ रही है कि नहीं आ रही? इसके लिए अंदाज अलग इख्तियार करना पड़ेगा, इसके लिए आपको उसे बताना पड़ेगा कि नबी कौन बन सकता है। क्या नबी ऐसे बनेगा कि जैसे एक आदमी दुनिया के किसी मनसब पर बैठने के लिए मेहनत करता है और फिर तरक्की करते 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 है जी, वो थानेदार था, थानेदार से मतलब वो उसने वो क्या उसको कहते हैं, वो डीएसपी हुआ, डीएसपी से फिर वो एसपी हुआ, एसपी से ऊपर जाते जाते फिर वो आईजी के अहदे पर बैठ गया। ऐसे ऐसे तरक्की होती है। तो मिर्ज़ा या जितने भी मुनकिर नबूवत हैं उनके यहाँ तो मतलब तरीका यही है, तरक्की करने का, मुजद्दिद होगा, उसके बाद मसीह मसीह मऊद बनेगा और फिर आहिस्ता आहिस्ता नबी बन जाएगा। तो नबूवत कोई कस्बी चीज़ नहीं है, ये तो अल्लाह की अता है। जिस तरह एक जाट का, बस ये बात सुनाकर बात ख़त्म करता हूँ, कहना तो बहुत कुछ था लेकिन अल्लाह ताला कभी फिर ने मौका दिया तो फिर कभी इस पर तफसीली बात करेंगे कि इस ज़माने में किस किस अंदाज में हमें काम की ज़रूरत है और नौजवानों में कैसे काम करना है, है जी, बच्चों को क्या सिखाना चाहिए इस हवाले से, और जिन लोगों से जो इससे मुतासिर हो चुके हैं, उनके वार के घायल हो चुके हैं, उनकी मरहम पट्टी किस तरह करनी है, उनसे अगर बात करने का मौका आए तो कैसे बात करनी है, ये कभी जिंदगी नहीं तो फिर कभी इस पर बात करेंगे इंशाल्लाह। तो वो एक जाट था, किसान दहकान जो होता है, दहकान समझते हैं जी, खेती बाड़ी करने वाला जिम्मेदार। वो एक जाट था, वो उसको एक मिर्ज़ाई मुरब्बी जो है ना, वो मिर्ज़े के मुतालिक उसने कहना शुरू किया। गुलाम अहमद नाम है, दीन की खिदमत करता था, अल्लाह ने पहले इसको मुजद्दिद बनाया, इसने मजीद खिदमत की, अल्लाह ने इसको मसीह मऊद बनाया, मजीद खिदमत की, अल्लाह ने इसे नबी बना दिया। अब वो जाट आदमी था, ज़्यादा पढ़ा लिखा तो था नहीं, उसने कहा यार एक बात बता मुझे, ये मिर्ज़े ने मुहम्मद करीम पर आने वाले दीन की खिदमत की, उस खिदमत की वजह से ये नबी बन गया? क्या हाँ ऐसे ही हुआ? कहा अच्छा ये बता, अगर तेरी अम्मा मर जाए ना, तेरा अब्बा मर जाए और मैं तेरी अम्मा की खिदमत करना शुरू कर दूँ, मैं खिदमत करते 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 तेरा अब्बा बन जाऊँगा? जाट था ना, उसने तो अपने जाटों वाले अंदाज में बात की उसने, हाँ जी देहाती आदमी था वो, उसने कहा वो मंतिक के फलसफे की किताब बात तो मुझे आती नहीं, वो देहातियों वाली बात मुझे आती है, इसका जवाब दे दे मुझे, अगर तो मैं तेरा बाप बन जाऊँ तो फिर तो ठीक है, अगर मुझे बाप नहीं मानता तो उम्मत का बाप तब्दील हम नहीं कर सकते। नबी उम्मत का रूहानी बाप होता, जिसको अल्लाह ने बना दिया वो ही रखेंगे, बाप तब्दील नहीं होता। बात समझ आई? तो और कुछ नहीं तो कम से कम ये जाट ही बन जाओ। हाँ, अल्लाह ताला ऐसा ईमान रखने की हमें तौफीक अता फरमाए। अपने ईमान की फिक्र करो, आज इस दौर में ईमान के कमज़ोरी के असबाब बहुत तेज़ी से बढ़ रहे हैं और बहुत ताकत में हैं। उनका मुकाबला करने के लिए जिन हथियारों की हमें ज़रूरत है वो हमारे पास गिनती के भी नहीं है। ईमान की कमज़ोरी सबसे पहले बदनज़री से शुरू होती है। जब इंसान की नज़र बुरी होती है, नज़र बद होती है, ख्याल बद हो जाता है, ख्याल परागंदा होता है, दिल से ईमान निकलना शुरू हो जाता है। नबी करीम ने फरमाया कि हया और ईमान ये लाजिम व मलजूम है, अगर हया ख़त्म हो गई ईमान ख़त्म हो जाएगा, ईमान ख़त्म हो जाए तो हया ख़त्म हो जाएगी, दोनों इकट्ठे ही हैं, एक गया तो दूसरा भी गया। तो आज हमारे ख्यालात बहुत कम पाकीज़ा रहते हैं, आप मतलब कुछ भी ना करें। मैं अक्सर दोस्तों को ये कहता हूँ कि हमारे यहाँ तो अब ये हालत है कि अखबार पढ़ने के लिए आप उठाते हैं तो वो दावत दे रही हो, इतना बड़ा सफ़ा अव्वल पर इश्तिहार लगा हुआ है, गाड़ी बेचनी है औरत खड़ी की हुई है साथ,
और वहां पर वो उसको बुर्का पहना के खड़े करते हैं। ऐसा लिबास पहनाया जाता है जानबूझकर, जिससे हमारी वो ख्वाहिशात जो एक अल्लाह तबारक व ताला ने नस्ल इंसानी की बका के लिए जिसको ज़रिया बनाया है, उसको नाजायज़ ज़रिए से पूरा करने का सिलसिला जो है वो शुरू हो जाए, ख्यालात ख़राब हो जाएं। मैं अक्सर सवाल करता हूँ कि अगर हमारे पास लोगों को ना होता है, अरे मौलवी साहब पर्दा तो नज़र का होता है, आप ऐसी खाम का जो है सख्त बातें करते हैं। उन्होंने कहा अच्छा पर्दा नज़र का होता है, ये किसी दौर में जोंग वालों की एक मशहूरी आई थी, अखबारों में भी आई थी और बड़े शहरों में इन्होंने बोर्ड भी लगाए थे बड़े बड़े। एक मशहूर कोई इनकी एक्ट्रेस थी उस दौर की, अब भी शायद होगी, दौर को पुराना तो नहीं, कुछ 3-4 साल पहले की बात है, ये 5-1 साल पहले की। तो वो चौराहे पर लगी हुई थी, मैं हफ्ते में 1-2 मरतबा गुजरा करता था वहाँ से, तो 1-2 महीने तो वो लगी रही वहाँ पर। और वो ऐसी थी कि सड़क सीधी जा रही है और बिल्कुल माथे पे वो बोर्ड लगा होता था, इनके बाद भी वहाँ से हटाए तो कहाँ दाएं बाएं देखे, जाना भी सड़क पर ही, बिल्कुल सामने बोर्ड लगा होता था। तो वो औरत है, किस अंदाज में खड़ी है, वो इसको कहते हैं ना फ्लाइंग किस, यानी उसने हाथ यूं किया हुआ और होंठों की खास पोजीशन है, इस अंदाज में उसकी तस्वीर लगाई हुई है। मैंने उसको, एक आदमी था उसने कहा ये नज़र का पर्दा होता है, मैंने कहा मियाँ इसको देखकर क्या ख्याल आ तुम्हारा, ये तुम्हारी अम्मा जी हैं, नज़र का पर्दा है, इसको बहन कह लो, हाँ कह ले बहन कह दे इसे, चल इसको देख के तो यही ख्याल ही आता है, इयो होवे हुने होवे ते इथई होवे, चल हाँ यही है। होशमंद इंसान हो, उसकी तमाम हिस्सियात बेदार हो, सेहतमंद हो, तो फिर ऐसी तस्वीरें देखकर और क्या ख्याल आएगा उसको। तो हमारा दुश्मन जो है ना बहुत दाना है, उसने ऐसे ऐसे मतलब मामलात किए हैं, मतलब उसको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। वो जिस तरह शैतान है ना, उसने कहता मैंने शीरा लगाया, अब शीरे पर मक्खी आई, मक्खी पर छिपकली आई, छिपकली पर बिल्ली बैठी हुई थी हलवाई की, शीरा हलवाई के पास कढ़ाई में पड़ा था ना, कढ़ाई में वो शैतान ने वहाँ से वो शीरा लेके दीवार पे लगाया, शीरे पर मक्खी आई, मक्खी पे छिपकली आई, छिपकली को देख के वो हलवाई की बिल्ली उछली उस पर ऐसे संतरी आ रहा था, उसका कुत्ता उसके हाथ में था, बिल्ली को देखकर कुत्ता भागा, बिल्ली हलवाई के उस शीरे वाले कढ़ाई में जा गिरी, संतरी की और हलवाई की लड़ाई हुई, देखते देखते पूरा बाजार जो था मैदान जंग बन गया। शैतान ने कहा मैंने तो सिर्फ शीरा ही लगाया था, समझ आई बात की, वो सिर्फ शीरा लगाता है, लेकिन याद रखो जहां वो शीरा लगाता है ना अगले काम होने होते हैं और होके रहते हैं, वो फितरत इंसानी को जानता है समझता है। हमारे दुश्मन ने बहुत समझकर साजिशें की और ये उसी का हिस्सा। अपने आप को बचाओ, इस दौर में मैंने अर्ज किया कि ये ताकतवर हैं बुराई के असबाब, ईमान के ज़ाया होने के असबाब और इम्कानात ज़्यादा हैं, हिफाजत के असबाब और इम्कानात कम हैं। थोड़ा कमा लो ईमान बचा लो, ठीक है। वो अमीर कबीर लैंड क्रूज़र में घूमने वाला, V8 में घूमने वाला, BMW और लग्जरी गाड़ी में और बुलेट प्रूफ और बम प्रूफ गाड़ी में या एटम बम प्रूफ गाड़ी में भी कोई घूम रहा हो ना, बेईमान हो, उससे वो रेड़ी वाला बेहतर है, छाबड़ी वाला बेहतर है जो ईमान वाला है और ताज़ी लेकर जाने वाला है, लेकिन बच्चों को हलाल खिलाता है, ईमान बचाता है। ये छाबड़ी वाला उससे 1000 दर्जे बेहतर है। अल्लाह ताला हमें अपने ईमान की हिफाजत की तौफीक अता फरमाए, अपने औलादों के ईमान की फ़िक्र करने की तौफीक अता फरमाए। ज़िंदगी रही, मौका मिला, अहबाब ने आपकी समा खराशी का मौका दोबारा दिया, तो इसी मौजू पर फिर जो अगली गुफ्तगू है, इससे आगे की जो गुफ्तगू है, इंशाअल्लाह फिर कभी होगी। यार जिंदा, सोहबत बाकी। اشرقت نفسي بنور من فؤادي